शैतान बिल्ला अपने दोस्त चीते को कॉल करता है। जल्दी आ, एक जबरदस्त पार्टी रखी है। चीता आता है, पर रास्ते में बिल्ला चालाकी से केले का छिलका फेंक देता है। चीता फिसलकर गिर जाता है। बिल्ला मुस्कुराता है, उसे उठाकर कार में पीछे बांध लेता है और अपने घर ले आता है। घर पहुंचकर चीते को खोलता है। सरप्राइज, ये सब तुम्हारे लिए था। दोनों गले मिलते हैं। पार्टी शुरू होती है, म्यूजिक, डांस और चिकन बिरयानी के साथ।